ने रिसेंटली लॉन्च किया है बोट रॉकर्स 330 प्रो नेक बैंड। इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू कंपेयर बोट रॉकर्स 330 एंड बोट रॉकर 335। 335 को आप जानते हो बहुत पुराना नेक बैंड है, बट पुराना नेक बैंड है तो क्या, उसका ना काफ़ी तरह तरह का स्पेसिफिकेशन मिलेगा। 1000 रुपीज़ का प्राइसिंग देखने के लिए मिल जाएगा। एंड जो 30 प्रो लॉन्च है उसका प्राइसिंग आपको 1500 रुपीज़ मिलेगा। दोनों के अंदर आपको 100 रुपीज़ के गैपिंग देखने के लिए मिल जाता है। तो बेसिकली हम इसी वीडियो में आपको वही बताएंगे आपको किस में इन्वेस्ट करना चाहिए, कौन सा नेक बैंड आपको कंसिडर करना चाहिए, आपके लिए कौन सा बेस्ट होगा, सब कुछ में इंडल्स बात करेंगे। तो स्किप मत करना, तो आपके पास आधा अधूरा ही नॉलेज पहुंचेगा। सो हे गाइस, इट्स मी राजदीप, योर वॉच अनबॉक्स यूट्यूब चैनल। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एट फर्स्ट टू टॉक अबाउट बोथ ऑफ डिजाइन। तो सही मैं बताऊँ दोनों का डिजाइन के अंदर आपको ज़्यादा कुछ फर्क देखने को नहीं मिलेगा, बट ज़्यादा अच्छा डिजाइन तो आपको बोट ऑफ 330 प्रो का देखने को मिल जाएगा। डिजाइन में थोड़ा बदलाव है उसके अंदर, अदरवाइज दोनों का डिजाइन ठीक ठाक है, सिंपल टाइप का डिजाइन है, प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी आपको देखने को मिल जाएगा। सो एट फर्स्ट टू टॉक अबाउट बोट रॉकर्स 335 स्पेसिफिकेशन। इसका आपको एक चिपसेट देखने के लिए मिल जाएगा, क्वालकॉम APTX HD नाम का चिपसेट आपको इसका देखने के लिए मिल जाएगा। 10 आवर्स की मतलब एज चार्जिंग के सपोर्ट मिलता है, 10 मिनट चार्जिंग को 10 आवर्स बैटरी बैकअप एंड 30 आवर्स का आपको नॉन स्टॉप प्लेबैक टाइम इसका देखने के लिए मिल जाएगा। IPX5 की वाटर रेजिस्टेंट आपको इसका देखने के लिए मिल जाता है। ब्लूटूथ वर्जन 5 के सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा, डुअल पेयरिंग भी देखने के लिए मिल जाएगा। एंड हियर यू गेट 10mm बेस बूस्ट ड्राइवर, तो इसका साउंड भी आपको काफी सही देखने के लिए मिल जाएगा। एंड एज पर द प्राइसिंग काफी ठीक ठाक स्पेसिफिकेशन, अच्छा बैटरी बैकअप, अच्छा साउंड आपको इसका देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप वीडियो को इस तक देख रहे हो, लाइक नहीं किया लाइक कर देना, चैनल पहले बार विजिट को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। अगर आप इस टाइप का कंटेंट देखना पसंद करते हो एंड दोनों प्रोडक्ट से किसी प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हो, बाय लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, गो एंड चेक आउट एट द एंड ऑफ द वीडियो। लेट्स टॉक अबाउट बोट रॉकर्स 330 प्रो स्पेसिफिकेशन। प्राइसिंग इसका 1500 रुपीज़ है, तो वही हम देखने वाले हैं। एज पर द प्राइसिंग क्या है बेस्ट होगा 335 से। इसका आपको 2005 मिलेगा, रेंज 10 मीटर की देखने के लिए मिल जाएगा। 10mm की बेस बूस्ट ड्राइवर मिलेगा, तो इसका साउंड आपको काफ़ी सही देखने के लिए मिल जाएगा। लगभग दोनों का साउंड ही मिलता जुलता टाइप का ही मिलेगा आपको। एंड अगर बैटरी बैकअप की बात करूँ, काफ़ी ज़्यादा बैटरी बैकअप मिलेगा एज पर 1500 रुपीज़। 60 आवर्स का आपको नॉन स्टॉप प्लेबैक टाइम मिलेगा, तो इसका बैटरी बैकअप काफ़ी सही है, लंबा टाइम तक आप इसको यूज़ कर सकते हो। एज चार्जिंग के सपोर्ट भी मिलता है, 10 मिनट चार्जिंग और 20 आवर्स बैटरी बैकअप। ये चीज़ मेरे को सही लगा। एंड हियर यू गेट IPX5 वाटर रेजिस्टेंट। यही तो दोनों का स्पेसिफिकेशन जो मैंने आपको बताया। आप बात करते हैं इस दोनों के अंदर से किस में इन्वेस्ट करना सही होगा, तो साफ साफ आपको पता चल भी चुका है। आपके लिए बोट रॉकर्स 330 प्रो बेस्ट होगा। क्यों बोल रहा हूँ, एक तो 100 रुपीज़ आपको कम पे करना होगा, एक तो आपको 100 रुपीज़ कम देना पड़ेगा बोट रॉकर्स 330 प्रो के लिए। उसके बाद आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप बेस करने के लिए मिल जाएगा। स्पेसिफिकेशन दोनों का सेम है, बट ज़्यादा बैटरी बैकअप आपको बोट रॉकर्स 330 प्रो का देने के लिए मिल जाएगा। अगर आपको इन्वेस्ट करना ही है 1500-1600 रुपया, तो आप इसके ऊपर इन्वेस्ट करो। अच्छा बैटरी बैकअप, अच्छा साउंड आपको इसका देने के लिए मिल जाएगा। आई होप इन दिस वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। टेक केयर एंड स्टे सेफ।